नमस्कार दर्शक बंधु शुभ सकाळ आपण मानकु मो चैनल को स्वागत जनाउछि। आज होछि 11 तारिख एप्रिल मास गुरुवार। आज मु आपनको पाखकु ओडिशा तथा देश विदेश रो किछि बछा बछा गुरुत्वपूर्ण खबर गुड़िक नै करी आसीछि जहा कि आपण माने जानिबा निहाती जरूरी। जानिबा पई भिडियोटी को बिना स्किप रे शेष पर्यंत देखंतु। भिडियोटी पसंद आसले भिडियो को लाइक, मो चैनल को सब्सक्राइब करिवे एवं पाखरे थिबा बेल आइकन को प्रेस करी रखिबे। तो डेरी न करी चलंतु आजिर खबर उपरे नजर पकाइबा। आजिर प्रथम खबर, फ्लिपकार्ट आरंभ कला बस बुकिंग सर्विस। मात्र 1 टंकारे बुक हेबो टिकेट। अग्रणी ई कॉमर्स वेबसाइट फ्लिपकार्ट एहार लक्ष लक्ष यूजर्स को पई एक नुआ बस बुकिंग सर्विस आरंभ करछि। कंपनी निज यूजर्स को निज आप रे बस बुकिंग सर्विस जोगाई देछि। जदि आपण फ्लिपकार्ट यूजर्स तेबे आपण सस्ता जिनिस सहित सस्ता ट्रैवल मध्य उपभोग करि परिबे। फ्लिपकार्ट रे बस बुकिंग सर्विस माध्यम रे आपण बहुत कम मूल्य रे टिकेट बुक करि परिबे। बस बुकिंग पई फ्लिपकार्ट परिवहन निगम एवं अनेक राज्यर घरोई एग्रीगेटर सहित सहभागी होइछि। एहार बस बुकिंग सर्विस माध्यम रे फ्लिपकार्ट भारतर 25,000 रु अधिक शहर को कनेक्टिविटी सुविधा जोगाइबो। कंपनीर एही नूतन सर्विस लक्ष लक्ष यूजर्स मानक पई बहुत सुविधाजनक हेबाकू जाउछि। फ्लिपकार्ट रो बस बुकिंग सर्विस रे यूजर माने 10 लाख रु अधिक बस रो ऑप्शन पाइबे। बस टिकेट व्यतीत आपण आप रु विमान एवं होटेल बुक मध्य करि परिबे। तथापि एही सर्विस गुड़िक फ्लिपकार्ट रो ट्रैवल सेक्शन रे पूर्वरु उपस्थित। कंपनी दीर्घ समय धरी एहार विज्ञापन देखाउथिला, किंतु वर्तमान एही सर्विस लाइव होइछि। फ्लिपकार्ट उभय एंड्रॉयड एवं आईओएस प्लेटफॉर्म पई एही नूतन फीचर रोल करछि। बस टिकेट बुकिंग आरंभ करबा सहित फ्लिपकार्ट मध्य किछि धमाकादार ऑफर मध्य आनिछि, किंतु एही ऑफर गुड़िक केवल लिमिटेड टाइम पीरियड पई। कंपनी ग्राहकों को मात्र 1 टंकारे टिकेट बुक करिबार सुजोग देउछि, किंतु एही ऑफर लकी ड्रॉ सर्विस अधीन रे उपलब्ध हेबो। जदि आपण कंपनीर लकी ड्रॉ विनर तेबे आपण फ्लिपकार्ट रे मात्र 1 टंकारे ट्रैवल करबा पई टिकेट बुक करि परिबे। चलंतु परवर्ती खबर उपरे नजर पकाइबा। राज्य रे पुणी बढ़िबो तापमात्रा। पश्चिम ओडिशा रो जिल्ला रे 40 डिग्री छुईबा संभावना रहिछि। कालबैशाखीर प्रभाव तातीरे ब्रेक लगाइतला, हेले आगोकू पाग पुणी बदलिबो। फेरिबो ताती आउ गुळुगुळी। ग्रीष्म प्रवाह भी बढ़िबो। आसंता 13 तारिखरु राज्य रे ताती बढ़िबो बोली पाणीपाग विभाग पूर्व करिछि। आसंता 3 दिन मध्यरे राज्य रे 2 रु 4 डिग्री पर्यंत तापमात्रा वृद्धि पाइबो। 13 तारिख परठारु राज्य रे पश्चिम तथा उत्तर पश्चिम दिगरु सूक्ष्म वायु प्रवाह वृद्धि सह पुणी दिन तापमात्रा वृद्धि संभावना रहिछि। किछि आभ्यंतरीण एवं पश्चिम ओडिशार जिल्ला रे 40 डिग्री छुईबा संभावना रहिछि। सुंदरगढ़, राउरकेला, बौद्ध और टिटिलागढ़ रे ताती 40 डिग्री छुईबो। संबलपुर, अनुगुल, ढेंकानाल, चांदबाली, बालेश्वर, बारिपदा रे तापमात्रा 39 डिग्री छुईबा नै आकलन करा जायछि। चलंतु परवर्ती खबर उपरे नजर पकाइबा। घरोई ओडिया मीडियम स्कूल पिलांकु मिलिबो मागणा पुस्तक। भुवनेश्वर राज्यर समस्त घरोई एवं अनुदान प्राप्त ओडिया मीडियम स्कूल प्रथम रु अष्टम श्रेणी पर्यंत छात्र छात्री को राज्य सरकार मागणा पुस्तक प्रदान करिवे। एने विद्यालय और गणशिक्षा विभाग निष्पत्ति नेछि। एथिपाई टेक्स्ट बुक प्रोडक्शन एंड मार्केटिंग को पुस्तक छपा और बंटन निमंते श्रेणी, ब्लॉक एवं जिला स्तर रे नामलेखा तथ्य दिया जायछि। पुस्तक बंटन कार्यक्रम को सुरुखुरु करबा पई 2024-25 शिक्षावर्षर समस्त घरोई एवं अनुदान प्राप्त ओडिया मीडियम स्कूल तालिका मागिछि गणशिक्षा विभाग। एने ओसेपा पक्षरु समस्त जिला शिक्षाधिकारी एवं ब्लॉक शिक्षाधिकारी को चिठी लेखा जायछि। 2024-25 शिक्षावर्ष पई प्रथम रु अष्टम श्रेणी रे नाम लेखाइथिबा छात्र छात्री को मागणा पुस्तक किपरि सुरुखुरु रे दिया जिवो से दिगरे उचित पदक्षेप नेबा कुहा जायछि। चलंतु परवर्ती खबर उपरे नजर पकाइबा। मात्र 2 वर्ष मध्यरे टंका हेबो डबल। स्कीम विषय रे आसंतु जानि नेबा। देशर सर्वबृहत सार्वजनीन क्षेत्र स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ग्राहकों पई अनेक ऑफर आनी थाए। संप्रति बैंक ग्राहकों पई एसबीआई सर्वोत्तम एफडी स्कीम चलाउछि। एही एफडी योजना रे बैंक 7.4% सुध प्रदान करुछि। पीपीएफ, एनएससी एवं पोस्ट ऑफिस स्कीम परी अन्य विनियोग विकल्प अपेक्षा एही सुध अधिक। एहा व्यतीत एही योजनार सबुठारु बड़ कथा हेउछि एहार अवधि।
ଏହି ଯୋଜନା କେବଳ 1 କିମ୍ବା 2 ବର୍ଷ ପାଇଁ। ବ୍ୟାଙ୍କ ସାଧାରଣ ଜନତାଙ୍କୁ 2 ବର୍ଷର ଏଫ୍ଡି ଉପରେ 7.4% ସୁଧ ଦେଉଥିବା ବେଳେ ବରିଷ୍ଠ ନାଗରିକଙ୍କୁ 7.90% ସୁଧ ଦେଉଛି। ବ୍ୟାଙ୍କ ସାଧାରଣ ଜନତାଙ୍କୁ 7.10% ସୁଧ ଏବଂ 1 ବର୍ଷ ଅବଧି ସହିତ ବରିଷ୍ଠ ନାଗରିକଙ୍କୁ 7.60% ସୁଧ ପ୍ରଦାନ କରୁଛି। ଚାଲନ୍ତୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର ଉପରେ ନଜର ପକାଇବା। ପୁଣି ଆସୁଛି ବଡ଼ ବର୍ଷା। 11 ଜିଲ୍ଲାକୁ ପାଣିପାଗ ବିଭାଗର ୟେଲୋ ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ। ବଦଳିଲା ପାଗର ମିଜାଜ। ଆଜି ସକାଳୁ ସକାଳୁ ରାଜ୍ୟର ବିଭିନ୍ନ ଅଞ୍ଚଳରେ ହାଲକା ବର୍ଷା ହେବାରେ ଲାଗିଛି। ବଲାଙ୍ଗୀର, ନୂଆପଡ଼ା ଏବଂ ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାର କିଛି ଅଞ୍ଚଳରେ ହାଲକା ବର୍ଷା ହୋଇଛି। ଫଳରେ ତାତିରୁ ଆଶ୍ୱସ୍ତି ହୋଇଛନ୍ତି ବଲାଙ୍ଗୀର ସହରବାସୀ। ସେହିପରି ନୂଆପଡ଼ାରେ କାଳବୈଶାଖୀ ପ୍ରଭାବରେ ବର୍ଷା ହୋଇଛି। କୋମନା ବ୍ଲକର ଅନେକ ସ୍ଥାନରେ କୁଆପଥର ବର୍ଷା ହୋଇଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। କୁଆପଥର ମାଡ଼ରେ ପନିପରିବା ଚାଷ ଓ ଧାନ ଫସଲ ନଷ୍ଟ ହୋଇଥିବା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲାରେ କୋହଳା ପାଗ ସହ ଲାଗି ଝିପଝିପ୍ ବର୍ଷା ହୋଇଛି। ଆଜି ରାଜ୍ୟର ବିଭିନ୍ନ ଜିଲ୍ଲାକୁ ବିଜୁଳି ଘଡ଼ଘଡ଼ି ସହ ବର୍ଷା ଆଲର୍ଟ ଦେଇଛି ପାଣିପାଗ ବିଭାଗ।